has been any major landmark amendment, you are supposed to even ensure that you know those landmark amendments. So iske aage aap likh dijiye 15115 plus write two important words. I remember them as R plus R. That is, this particular act was enacted for the reason of bringing about reformation and restoration in the society. So reform plus restore in the society. These are the two keywords you will remember even for prelims and even for mains. If there comes an answer even in mains of, from JJ Act, because there are chances of long answers coming in mains of the JJ Act. In mains, okay? So aap apna answer is tarike se start kar sakte ho. That the motive or the reason behind enacting this particular act was to, you know, introduction mein aap likh sakte ho, to bring about reformation and restoration in the society. So like I said to you all, in every act, there are few, especially for prelims, you have to be very selective as to what you are supposed to study. So highlight in your contents chapter, section 1 and 2, section 3. अब सेक्शन थ्री के बगल में कंटेंट्स में ही लिख दीजिए 16, नंबर 16 लिख दीजिए, क्योंकि ये जो प्रिंसिपल्स है ना, जनरल प्रिंसिपल्स टू बी फॉलोड इन एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर एक्ट, 16 प्रिंसिपल्स है, ओके? तो आप वो लिख दीजिए. फिर उसके बाद आप आ जाइए जेजेबी पर, जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड. उसमें आप अब कैसे याद करोगे वो मैं आपको बताती हूँ. You are supposed to remember section 4, 7 and 8 together. So make a curly bracket. 4, 7, 8 aap saath mein yaad karoge. Aur 5 aur 6 aap saath mein yaad karoge. Aur 9 ke bagal mein aap ek box bana dijiye apne tarike se aapko kaise yaad karna hai. Now go to chapter number 4. उसमें आप लिख दी, इंपॉर्टेंट सेक्शन है सेक्शन नंबर 12, और दूसरे दो जो सेक्शन आपको काफी अच्छे से याद रखने हैं वो है सेक्शन नंबर 19 एंड 20. तो 19 और 20 के बगल में ऐसे आप कनेक्ट कर दीजिए. सिमिलरली यू विल डू द सेम थिंग फॉर 23 एंड 26. Then go to CWC, Child Welfare Committee. आपको बस इतना याद रखना है ये क्या है ऊपर ऊपर से. Not necessary to go into the depth of this particular thing. Like in Prohibition Act, what we did was, I told you all, there are certain things which fall under the administrative powers. They do not fall under judicial functions. So obviously, we are aware, it is common sense that we are appearing for the judicial services exam. We are not appearing for the UPSC or the GPSC or RAS or any other civil service exams, right? So you must be aware of the judicial functions. So now what you see is chapter number 7, rehabilitation and social reintegration, adoption, fir other offenses against children, फिर मिसेलेनियस है ना, ये सारे चैप्टर को इसमें आप अपना दिमाग मत फोड़िएगा प्लीज. और सेक्शन 74 जो लिखा है, राइट, प्रोहिबिशन ऑन डिस्क्लोजर ऑफ आइडेंटिटी ऑफ चाइल्ड, वहां पे आप लिख दीजिए सेक्शन 228A आईपीसी. वो आप जब आईपीसी पढ़ोगे उसमें भी सिमिलर प्रोविजंस है. सो दिस ऑल पर्टिकुलर चैप्टर्स आर देयर, राइट, ये बहुत कुछ आईपीसी में आ जाते हैं. So, इसलिए इसमें आपको फोकस करना नहीं है. सिर्फ देखो जैसे कि कारा है सेक्शन 68, चाइल्ड एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी, राइट, तो आपको फिर उसके ऊपर ही है 67, स्टेट एडॉप्शन रिसोर्स एजेंसी. अगर प्रीलिम में क्वेश्चन पूछना है कि कारा फॉल्स अंडर विच सेक्शन या सारा फॉल्स अंडर विच सेक्शन, दैट इज कारा एंड सारा, ओके, बोथ ऑफ देम, दे फॉल अंडर विच सेक्शन, यू शुड बी अवेयर ऑफ द सेक्शन नंबर, right? At least from the prelim perspective, you should be aware ke kara sara falls under which section numbers, okay? Fir ye bahut sare homes hai jo ki chapter 7 mein aate, jahan pe bacche jo bichare conflict with law hote hai, okay, ya jiske jo juveniles hai lekin they have committed some crimes and all, to unke liye hum, how will we rehabilitate them?
because what just you know before getting into the depth of this act and just trying to start mugging up all the sections, what you basically try to understand the reason behind formulating this act. The main reason behind formulating this act is so that we do not make the children who have committed some particular crimes into adult criminals. Socho aap ek chote bacche ko aap jail mein rakhte ho adult criminal ke saath. What will be the influence of that adult on the particular child? Wo waisa hi rahega zindagi bhar. Okay, so there is a very nice motive behind passing this act by the government, right? So that we do not make them criminals, hardened criminals. We are supposed to avoid making the children into hardened criminals, right? So ye sare jo homes hai, jaise ki observation home hai, special home hai, place of safety hai, children's home hai, fit facility kya hai, open shelter kya hai, foster care kya hai, this, if I was in your place, I will not be spending a lot of time in studying that. I will just be like, okay, aisi koi cheez exist karti hai, right? You are not supposed to break your head in this. You are basically supposed to understand, you are supposed to know the definitions, that is section 2, section 3 ke general principles, kaun se principles hai, and JJB kya kehta hai, okay? Now, आप डायरेक्टली चले जाइए सेक्शन नंबर 1 पे. सेक्शन 1 पे क्या कहना चाहते हैं. सी फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट एज फार एज यॉल आर अवेयर ऑफ दिस पर्टिकुलर इनिशिएटिव बाय मिस्टर अंसारी इज दैट यॉल आर इक्विप्ड विथ हाउ यू आर सपोज टू मॉड्यूलेट योर सेल्फ इन स्टडिंग दिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स फॉर योर एग्जाम. सो दिस इज अ काइंड ऑफ व्हाट वी से गुड फेथ इनिशिएटिव taken by him so that you know y'all can understand how to go about reading the Bare Act. Here I and he are assuming that y'all have already studied these acts and we are just guiding y'all to make it much more easier so that you are going to now study, because I'm sure y'all have decided since a very long time ke aap log ye exam ke liye taiyari, means y'all ye exam ke liye appear karne wale ho, so aapko thoda bahut to idea aata hi hoga. प्लस आप लोग प्रैक्टिस करते हो तो आपको पता है ये सारी एक्ट्स के बारे में, राइट. सी ओपन योर बेयर एक्ट. द फर्स्ट पैराग्राफ सेज इट्स अ वेरी गुड पैराग्राफ फॉर मेन्स. ओके, एन एक्ट टू कंसोलिडेट एंड अमेंड द लॉ रिलेटिंग टू चिल्ड्रन हु आर अलेज्ड एंड फाउंड टू बी इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ. सो देर आर टू टाइप्स ऑफ चिल्ड्रन. वन इज चिल्ड्रन हु आर इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ and children who are in need of care and protection. So there are two types of children. Firstly, so jahan pe conflict with law hai wahan pe number 1 likh dijiye upar, and ke baad jahan pe children in need of care and protection hai uske upar number 2 likh dijiye. So this act caters to these two type of children by catering to their basic needs. Jahan pe aap unko proper care doge, protection doge, development karoge unka, डेवलपमेंट करोगे, ट्रीटमेंट करोगे, सोशल री इंटीग्रेशन करोगे, एंड आप चिल्ड्रन फ्रेंडली अप्रोचेस अपनाओगे इन द एजुडिकेशन एंड डिस्पोजल ऑफ द मैटर. टू रीजंस इनका मेन क्या है. बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चाइल्ड, डेफिनेशन में ये वर्ड आता है और मेन्स में एक दो बार ये एज अ लॉन्ग क्वेश्चन भी आया हुआ है. वॉट डू यू मीन बाई बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चाइल्ड. वेरी सिंपल है, कोई ऐसे ही बोलेगा अरे बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चाइल्ड मीन्स बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चाइल्ड. It's not that simple. When you study law, there has to be certain technical words which are to be attached with it, right? So best interest of child and rehabilitation through processes, institutions and bodies. इन्होंने institutions क्यों लिखा है? क्योंकि यहाँ पे institutions वही है सारे, जैसे कि fit facility है, फिर सारा सारा, okay, ये सब institutions है, bodies बनाई गई है government में. राइट, सारा कारा इज बेसिकली फॉर एडॉप्शन. कोई बच्चा अगर कोई पेरेंट्स उनको छोड़ के चले गए हो रास्ते पे, या डिजोन कर दिया है बचपन में, लाइक यू नो देयर ऑल दीज थिंग्स हैपन विद सम किड्स, राइट. सो फॉर देम बेसिकली सच बॉडीज हैव बीन एस्टैब्लिश्ड, दैट इज सारा कारा, राइट. सो दैट वी कैन रीच आउट टू दोज बॉडीज एंड अ लीगलाइज्ड वे ऑफ एडॉप्शन कैन टेक प्लेस, राइट. सो ऑलवेज रिमेंबर टू टाइप्स.
वन इज चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ एंड सेकेंडली चिल्ड्रन इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन. सो अगर प्रिलिम में क्वेश्चन आए कि द जुवेनाइल जस्टिस केयर एंड प्रोटेक्शन एक्ट 2015 केटर्स टू ऑप्शन ए चिल्ड्रन इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन, ऑप्शन बी चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ, ऑप्शन सी ओनली ए, ऑप्शन डी ए एंड डी. तो आपका ऑप्शन ए एंड डी होना चाहिए, राइट? बिकॉज इट इज केटरिंग टू बोथ द काइंड ऑफ चिल्ड्रेन, राइट? सो राइट नाउ वॉट वी आर फोकसिंग इज क्लियरिंग द प्रिलिम. ओके, वेन द मेन्स टाइम कम्स वी विल स्टडी फ्रॉम द मेन्स परस्पेक्टिव, राइट? बट जस्ट नाउ बिकॉज वी आर प्रिलिम इज जस्ट 2.5 months, एंड लाइक आई से प्लीज डू नॉट काउंट दिस मंथ, दिस मंथ इज गोइंग टू एंड, एंड इवन डोंट काउंट द मे मंथ, जस्ट काउंट 2 months, मार्च एंड अप्रैल. तो अगर आप सोचते हो कि मैं जुवेनाइल जस्टिस के 70 के 70 सेक्शन रट लूंगा लाइन बाय लाइन या रट लूंगी, आप बहुत बड़ी बेवकूफी कर रहे हो. यू आर सपोज टू स्टडी टू द पॉइंट सो दैट यू कैन गेट 50 marks इन प्रिलिम्स एंड बी एबल टू सिट फॉर मेन्स, राइट? ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके पास जे जे एक्ट का पेपर है जो आप अपने LLB LLM में करते हो, ऐसा नहीं है, बहुत सारे एक्ट्स है, राइट? नाउ गो टू सेक्शन नंबर 1. देयर इज नथिंग, वहां पे भी आप देखोगे उसका सब सेक्शन 4 देखिए. नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन इन एनी अदर लॉ फॉर द टाइम बीइंग इन फोर्स, द प्रोविजंस ऑफ दिस एक्ट शैल अप्लाई टू ऑल मैटर्स कंसर्निंग चिल्ड्रन इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन एंड चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ. तो अगेन एंड अगेन दे आर ट्राइंग टू टेल अस कि दे आर केटरिंग टू 2 types ऑफ चिल्ड्रन. फिर भी इफ यू डोंट मीन्स इफ वी आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड हाउ टू रीड द बेयर एक्ट, वी विल से अरे यार ये तो कहाँ पे लिखा था, ऐसा तो कहीं पे लिखा नहीं है. बिकॉज आप कैसे पढ़ोगे पता है, पूरा डायरेक्टली इंक्लूडिंग करके अच्छा अच्छा एप्रीहेंशन, आप वो बड़े बड़े वर्ड्स देखोगे, एप्रीहेंशन, डिटेंशन, प्रोसिक्यूशन, ये सारे वर्ड्स देखोगे, ऐसा नहीं होता है. यहाँ पे 2 types बेसिकली, योर बेसिक्स आर ओनली नॉट क्लियर, हाउ विल यू गो इन टू द डेप्थ, राइट? आप देख लीजिए ना अंदर, फिर उसके बाद आप जाइए ना उसके 1 में, एप्रीहेंशन, डिटेंशन, उसकी प्रोसिक्यूशन, उसकी पेनल्टी, इम्प्रिजनमेंट, रिहेबिलिटेशन, सोशल रीइंटीग्रेशन, प्रोसीजर्स एंड डिसीजंस, राइट? ये जो चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ है ना, वो थोड़े से खतरनाक है. क्यों? क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी ऑफेंस कमिट कर दिया है, राइट? पर जो बेचारे नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन है ना, वो थोड़े वल्नरेबल है, राइट? वो अभी तक मीन्स उस जाल में पड़ने वाले हैं. लेट मी बी लाइक यू नो इन वेरी लेमैन टर्म टेल यू दैट वो मीन्स यू नो वो शिकार बन सकते हैं. घर में मारपीट देखते हैं, वो फादर उसकी वाइफ को मींस उसकी मदर को जो बच्चे की माँ है उसको मारता है पीटता है, वो बच्चा देख देख के ऐसा ऐसा हो जाता है, अरे यार मैं भी मारूंगा, मैं भी औरतों को देखूंगा ना रास्ते में ऐसे ही मारूंगा. सो यू नो दैट पर्सन ही इज इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन सो दैट उसका दिमाग है ना सही रहे, बेसिकली. सो बेसिकली व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज द चाइल्ड जो इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ है, ही हैज ऑलरेडी कमिटेड द ऑफेंस. पर ये जो दूसरा बच्चा है ना, चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन है, वो थोड़ा वल्नरेबल है. तो अगर आप सब सेक्शन 14 पे जाते हो सेक्शन 2 के, सी दिस माय वे ऑफ टीचिंग इज अ लिटिल डिफरेंट बिकॉज आई विल ट्राई एंड कनेक्ट यू ऑल इन विद एवरी सेक्शन सो दैट यू ऑल कैन कोरिलेट थिंग्स एंड इट बिकम्स इजियर. प्लीज गो टू सेक्शन 2 सब सेक्शन 14. चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन मीन्स वहां पे आप साइड पे लिख दीजिए वल्नरेबल फर्स्ट सब पॉइंट. सेकेंड सब पॉइंट उसका होगा इट इज नेसेसरी टू प्रोटेक्ट देम सो दैट दे आर नॉट कन्वर्टेड इन टू चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ. उसको पहले ही बचा लो कि वो कमिट ना कर दे कोई क्राइम, राइट? सो दैट इज वॉट इज मेंट बाई चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन. फिर बहुत सारे चीजें हैं. Who are the child in need of care and protection? Firstly, आपको ये अपने आप पढ़ना है. मैं आपको थोड़ा क्रक्स में बता देती हूँ इसमें क्या कहते हैं. जिसके कोई पेरेंट्स नहीं है, जिसको अपने गार्डियन के पास रखा है लेकिन वो गार्डियन उसको इल ट्रीट करता है, मामा मामी के पास छोड़ गए, वो मामा उसको ऐसे मारता है पीटता है सब करता है. आई एम जस्ट गिविंग यू एग्जाम्पल्स, ओके? दैट काइंड ऑफ चिल्ड्रेन. फिर मिसिंग चाइल्ड है या रन अवे चाइल्ड है.
फिर सेक्सुअल अब्यूज के चिल्ड्रन होते हैं कोई, फिर ड्रग ट्रैफिकिंग या ड्रग अब्यूज के चिल्ड्रन होते हैं, फिर कोई किसी को अब्यूज किया गया होता है ट्रैफिक सिग्नल्स पे, आप देखते होंगे बच्चों को भीख मांगने के लिए रख देते हैं, फिर देर आर सम चिल्ड्रन हुआ विक्टिम्स ऑफ आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट, कोई जगह पे वॉर वॉर हो चुका है या कुछ वहाँ पे पीस मीन्स यू नो अनपीसफुल एक्टिविटीज हो गई और बेचारे के पूरा पूरा का पूरा घर जल गया पर वो एक बच्चा रह गया वहाँ पे, राइट? तो वो तो फिर वो आतंकवादी टाइप बन जाएगा, तो वो भी एक बन गया बेचारा चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन. फिर हु इज एन इमिनेंट रिस्क ऑफ मैरिज, माँ बाप मर गए, गार्डियन के पास छोड़ गए, चलो भाई इसकी शादी कर देते हैं लड़की की, क्योंकि हमारे मीन्स हमें छुटकारा चाहिए इस बच्ची से. सो दैट इज ऑल्सो अगेन अ चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन. आगे के देखिए, मेंटली इल है या फिजिकली इल है जिसके कोई पेरेंट्स, तो वो भी बेचारे वो पेरेंट्स पहुंच ही नहीं पाएंगे, दे आर नॉट हैविंग द केपेबिलिटी और द कैपेसिटी टू टेक केयर ऑफ द चाइल्ड. सो बेसिकली व्हाट दिस यू आर सपोज टू अंडरस्टैंड एज अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग कि कौन होगा चाइल्ड इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन, राइट? सो दैट इज सब सेक्शन 14, वेरी इंपॉर्टेंट. सब सेक्शन 13 टॉक्स अबाउट चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ, ही इज अ चाइल्ड हु इज अलेज्ड, एलिगेशन है नहीं तो हु इज ऑलरेडी फाउंड टू हैव कमिटेड एन ऑफेंस एंड हु हैज नॉट कंप्लीटेड द एज ऑफ 18. नेक्स्ट लाइन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम प्रिलिम पर्सपेक्टिव, ऑन द डेट ऑफ कमीशन ऑफ सच ऑफेंस. जिस दिन ऑफेंस किया है ना वो दिन उसका 18 साल की उम्र खत्म नहीं हुई होनी चाहिए. ओके, सब सेक्शन 13, सब सेक्शन 14, वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? फिर आप जाइए सब सेक्शन 1, अबैंडन चाइल्ड कौन होता है जो कि डिजर्टेड हो चुका है, बायोलॉजिकल या एडॉप्टिव पेरेंट्स या गार्डियन से, तीनों तीन, जिसने पैदा किया है वो, नहीं तो जिसने एडॉप्ट किया है वो, नहीं तो गार्डियन ने भी उसको अबैंडन कर दिया हो, राइट? उसको डिजर्ट कर दिया, तो उस इंसान को हम कहेंगे अबैंडन चाइल्ड. और वो अबैंडन चाइल्ड ऐसे ही नहीं है चलो मेरे माँ बाप मुझे छोड़ के चले गए, अरे भाई मैं तो अबैंडन चाइल्ड हूँ, हम बोलते हैं ना यार हाँ, मैं तो ऐसा ही हूँ, ऐसा ऐसा नहीं है. कोई अथॉरिटी या कमिटी ने ड्यू इंक्वायरी के बाद थप्पा लगाया है कि भाई ये तो अबैंडन चाइल्ड है. कभी कभी हम जोश में आके बोल देते हैं ना यार हाँ मेरे माँ बाप ने तो मुझे है ना बेदखल कर दिया, इफ दे डोंट गिव यू एनीथिंग, हाँ मेरा तो कोई हिस्सा ही नहीं है घर में, आई एम अबैंडन चाइल्ड, बेचारा हूँ, ऐसा हूँ, ऐसा हूँ, ऐसा नहीं होता है, राइट? सो व्हाट इज मेंट बाय अबैंडन चाइल्ड इज दैट कमिटी डज एन इंक्वायरी, ड्यू इंक्वायरी करता है, फिर उसके बाद आपके ऊपर एक लेबल लग जाता है कि आप अबैंडन चाइल्ड हो, राइट? सो सब सेक्शन 1 इंपॉर्टेंट. आफ्टर केयर पे जाइए, सब सेक्शन 5, आफ्टर केयर इज मेकिंग प्रोविजन ऑफ सपोर्ट फिनेंशियल और अदरवाइज टू पर्सन्स हु हैव कंप्लीटेड द एज ऑफ 18 बट हैज नॉट कंप्लीटेड द एज ऑफ 21, यानी कि 18 से 21 साल के बीच में जो बच्चा होता है ना उसको हम कहते हैं आफ्टर केयर उसको दी जाएगी सारी की सारी, कोई फाइनेंशियल सपोर्ट, पढ़ाई लिखाई का कुछ सपोर्ट, ये सपोर्ट, वो सपोर्ट, ये सारी चीजों को हम कहते हैं आफ्टर केयर. जैसे कि स्कूल में भी पता है आफ्टर केयर चल रहा है ऐसा कहते हैं, यानी कि स्कूल आवर्स खत्म हो गए, पर ये अब्रॉड में काफी चलता है जहां पे बिकॉज यू नो स्कूल आवर्स आर ओनली टिल अ पर्टिकुलर नंबर ऑफ आवर्स, राइट? सो द बट द पेरेंट्स आर एट वर्क, सो व्हाट दे डू इज दे अप्लाई इन द स्कूल फॉर आफ्टर केयर फैसिलिटी. तो वहां पे क्या होता है, बच्चे को पूरा शाम का नाश्ता वाश्ता सब दिया जाता है, खेलने के लिए प्ले ग्राउंड और सब कुछ होता है, एंड 6 o'clock 6:30 को पेरेंट्स आके उनको पिकअप करते हैं. ओके, सो दिस सो व्हाट इज इट, इट्स लाइक एन आफ्टर केयर व्हिच इज बीन प्रोवाइडेड टू देम. नाउ बेगिंग, जो बेगिंग वाला है ना वो आप लोग आई थिंक सो इमोरल ट्रैफिकिंग में भी पढ़ोगे या आईपीसी में भी पढ़ोगे उसका डेफिनेशन, फिर भी आप एक बार देख लीजिएगा व्हाट इज मेंट बाय बेगिंग. जहां पे सॉलिसिटिंग करते हो, पता है ना, मंदिर के बाहर, मस्जिद के बाहर, कहीं पे भी भीख मंगवाना वगैरह, ये सब चीजें पब्लिक प्लेसेस में, किसी ने हाथ काट दिया, आंख फोड़ दी, कॉकरोच डाल के आंख में कुछ ना कुछ कर दिया, ये सब ये क्यों तरीके है? ट्रैफिक सिग्नल्स पे भीख मंगवाना, आपके जो वो जो सब सारे बॉसेस होते हैं, राइट? मुंबई वगैरह में ऐसा सब चलता है ट्रैफिक एरियाज में, सो दैट इज नोन एज बेगिंग. नेक्स्ट सबसेक्शन वेरी इंपॉर्टेंट, ये इतना छोटा सबसेक्शन है, ओके, बट इसके ऊपर से मेंस में आया है क्वेश्चन, व्हाट इज मेंट बाय बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चाइल्ड. बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ चाइल्ड चाइल्ड मींस द बेसिस फॉर एनी डिसीजन
taken regarding the child in order to ensure fulfillment of his basic rights and needs, uski identity ke liye, uski social well-being ke liye, physical, emotional as well as intellectual development. ये पांच छह चीजों के लिए जो हम बोलते हैं ना, हमारे पेरेंट्स हमारे लिए कहते हैं कि वी आर डूइंग दिस इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ यू, राइट? आवर पेरेंट्स से दैट. सो व्हाट डज दैट बेसिकली मीन? दे बेसिकली मीन इज वो लोग अपना ऐसा बेस बनाते हैं जिससे हम लोग बच्चे बड़े होके एक अच्छा नाम कमा सके. दे आर एबल टू स्टैंड इंडिपेंडेंटली, राइट? सो दे हैव गिवन दिस डेफिनेशन. नाउ इफ दिस इज वेरी इजी फॉर प्रीलिम्स, डायरेक्ट डाल देंगे आइडेंटिटी, सोशल वेलबींग. अब प्रीलिम के लिए तो मैंने जैसे आपको लास्ट टाइम बोला भी था कि यू मस्ट प्रैक्टिस सर्टेन एमसीक्यूज, कहीं के भी, कोई भी जगह के भी, राइट? तो आप एमसीक्यूज प्रैक्टिस करोगे, आपको पता चल जाए कि प्रीलिम में कैसी तरीके से ऑप्शंस डाले जाते हैं. तो प्रीलिम के लिए तो ठीक है, लेकिन हम जब मेंस करेंगे तो मेंस के वक्त क्या होगा कि आपको थोड़ा डेप्थ में पढ़ना पड़ेगा. जैसे कि आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, कि अगर ये आंसर आ गया 5-4 मार्क्स के लिए तो आप सिर्फ इतना छोटा छोटा सा डेफिनेशन लिख के आओगे तो वो जो पेपर करेक्ट कर रहा होगा बोला कि क्या हम पागल है कि इसको 4 मार्क्स दे. नहीं ना, आपको उसमें थोड़ा इंट्रोडक्शन लिखना पड़ेगा, फिर उसमें स्टैट्यूटरी प्रोविजंस कौन से आते हैं वो लिखने पड़ेंगे, फिर उसके बाद इस पर्टिकुलर सेक्शन को डिवाइड करके एवरी वर्ड को लेके आपको उसमें थोड़े से उसके मतलब समझाना पड़ेगा और फिर कंक्लूजन लिखना पड़ेगा, राइट? बट फॉर प्रीलिम पर्सपेक्टिव इट इज सफिशिएंट. आपको पता होना चाहिए सेक्शन नंबर 9, सॉरी सब सेक्शन 9 सेक्शन 2 में पड़ता है, इसमें ये 5-6 इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, राइट? आपको इतना पता चल जाएगा, यू विल बी एबल टू बी फाइन विथ इट. सो सब सेक्शन 1, सब सेक्शन 5, सब सेक्शन 8, सब सेक्शन 9, सब सेक्शन 12. चाइल्ड कौन, चाइल्ड क्या है इसमें? अ पर्सन हु हैज नॉट कंप्लीटेड 18 ईयर्स ऑफ एज, राइट? वो सब सेक्शन 12, 13, 14. प्लीज मार्क दीज सेक्शंस, एंड इफ यू डो नॉट हैव योर बेयर एक्ट, प्लीज राइट इट डाउन ऑन एनी पर्टिकुलर नोटबुक और समथिंग, सो दैट व्हेन यू परचेस अ बेयर एक्ट यू आर एबल टू इमीडिएटली स्टडी देम, राइट? अब ये जो सारी चीज है चाइल्ड फ्रेंडली, ये सब नॉट नीडेड. आई पर्सनली फील इट्स नॉट नीडेड. फिर भी आपको अगर लगता है एक बार गो थ्रू करना चाहिए तो ऊपर ऊपर से देख लीजिएगा. पर जो मैं सब सेक्शंस मार्क करा रही हूँ उसको अच्छे से याद करना. अभी हीनेस ऑफेंस कौन सा होता है? सब सेक्शन 33. अभी इसमें 3 टाइप के ऑफेंस होते हैं, एक सब सेक्शन 33, एक सब सेक्शन 45 और एक सब सेक्शन 54. मैं इसको ऐसी तरीके से याद करती थी, HPS, हिमाचल प्रदेश सर्विसेस, HPS. Okay, means everybody has a way of remembering things. So H में आता है heinous, that is section 33, right? फिर 45 है और 45 को उल्टा कर दो 54, right? So you find your own ways of remembering things, okay? So 33 is heinous. Heinous चीज क्या होती है? जहां पे minimum punishment under the IPC for or any other law for the time being in force. इम्प्रिजनमेंट कितनी है? 7 साल या 7 साल से ज्यादा वाले जो भी क्राइम होंगे वो हीनियस होंगे. फिर पी यानी कि पेटी ऑफेंसेस, राइट? जो कि 3 साल तक की सजा होती है आईपीसी या कोई भी अदर लॉ फॉर द टाइम बीइंग इनफोर्स, जहां पे 3 साल तक की इम्प्रिजनमेंट है उसको हम बोलते हैं पेटी ऑफेंस. और लास्ट होता है एक सीरियस ऑफेंस. सीरियस ऑफेंस इज 3 से 7 साल तक की इम्प्रिजनमेंट जिसकी है उसको हम कहेंगे सीरियस, राइट? सो दीज 3 टाइप्स ऑफ ऑफेंसेस आर मेंशन्ड अंडर द जेजे एक्ट, हीनियस, पेटी एंड सीरियस, ओके? सो यू मस्ट नो देम. 7 years और मोर, एंड पेटी इज अप टू 3 years, एंड सीरियस इज up to from 3 to 7. I will if you have any questions, please see, we have very less time because I'm supposed to make you mark everything which is important over here. You have any questions, we have our we'll keep 5 minutes at the end of the class, or you can post it in the WhatsApp group, I'll reply to them, right? This is very simple what I'm trying to explain right now, okay? There's no
rocket science in this, actually, what I feel. Fine. So heinous, petty and serious. हमने बोला child under subsection 12 who has not completed 18 years of age. Go to juvenile subsection 35. जो child ही है below the age of 18. This is a very, I don't know what they were trying to convey by putting child and juvenile. अब juvenile कह रहा है जो कि below 18 है, जो कि child ही है. Actually, if you go to see this definition of child, minor, major, you will find this definitions in many other acts also. But juvenile, you are finding in the JJ Act only. So juvenile कौन होता है? वो भी child ही होता है, जो कि below the age of 18 है. Okay? So be careful of these two definitions, right? And I told you all about these three types of offenses which you must be aware of. And one thing, like I said, who is an abandoned child, right? Jahan pe aapke parents ya aapke guardian ya aapke aapke jo adoptive parents hai unhone aapko desert kar diya. Similarly, there is a child who is known as a surrendered child. Go to subsection 60. Surrendered child means a child who is relinquished by his parents or guardians. Bolte bhai le lo isko to the committee on account kyun? Of physical factors, nahi to koi emotional factors, nahi to social factors beyond their control. Parents ke ya guardian ke control ke bahar hai ye teen type ke factors, physical, emotional and social, and they are then declared such that this child is a surrendered child. और इसको हम कहेंगे, एंड दिस डिक्लेरेशन इज डन बाय अ कमिटी कि नाउ वी आर डिक्लेयरिंग दिस चाइल्ड एज अ सरेंडर्ड चाइल्ड. जस्ट होल्ड ऑन, समबडी हैज मैसेज समथिंग. ओके, मिस्टर अंसारी हैज सेड wait till end of the session, right. Now this okay, there are many other subsections in this. It's there are 61 subsections. If you have the capacity and the mind and everything and you are super god and super powerful, okay, then please go ahead and mug up all the subsections. But main itni intelligent nahi hu, okay. तो मैं तो भाई 10 ही सबसेक्शंस याद कर सकती हूँ इसमें से. एंड व्हाट आई डू, आई एम टेलिंग यू टू डू दैट ओनली. इफ आई वर टू सिट विथ यू एंड गिव द प्रीलिम्स, मैंने आपको जितने सबसेक्शंस बताए हैं उतने ही मैं याद करूंगी, राइट. सो डोंट वेस्ट योर टाइम इन लर्निंग ऑल दी सबसेक्शंस, ओके. जितना हमने डिस्कस किया है उतने ही आपको याद रखने हैं. गो टू सेक्शन 3. ये प्रिंसिपल्स उन्होंने एक बार मेंस में पूछा था, ओके. जनरल प्रिंसिपल्स टू बी फॉलोड इन एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द एक्ट. तो ये कौन सारे, सबके सब लोग ये प्रिंसिपल्स को फॉलो करेंगे. सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, उनकी एजेंसीज हो, उनकी कमिटीज हो, जैसे कि सारा कारा हो, फिट फैसिलिटी है, ऑब्जर्वेशन होम है, फॉस्टर केयर है, कोई भी है, ये सारे के सारे प्रिंसिपल्स अपने दिमाग में रख के वो लोग ये एक्ट को इम्प्लीमेंट करेंगे. फर्स्ट यू मस्ट जस्ट, जो इटैलिक्स में जो लिखे हैं ना, प्रिंसिपल ऑफ प्रेजम्पशन ऑफ इनोसेंस, प्रिंसिपल ऑफ डिग्निटी एंड वर्थ, प्रिंसिपल ऑफ पार्टिसिपेशन, प्रिंसिपल ऑफ बेस्ट इंटरेस्ट, देखो वापस आ गया यहाँ पे, प्रिंसिपल ऑफ फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी, सेफ्टी, पॉजिटिव मेजर्स, प्रिंसिपल ऑफ नॉन स्टिग्मेटाइजिंग सेमेनिटिक्स. इसमें क्या है, इसका मतलब क्या है? मीन्स ये जब आप इतना सब याद करते हो ना, प्रिंसिपल ऑफ फ्रेश स्टार्ट, नेचुरल जस्टिस, रिपैट्रिएशन एंड रिस्टोरेशन, इंस्टीट्यूशनलाइजेशन एज द मेजर ऑफ लास्ट रिसोर्ट, ये सब चीजें बहुत सिंपल वर्ड्स है, लेकिन ये एक चीज है, नॉन स्टिग्मेटाइजिंग सेमेनिटिक्स. इसमें क्या है, किसी के साथ कोई ऐसी मीन्स, अगर मैं मेरा ही एग्जाम्पल देती हूँ, मैं जुवेनाइल हूँ और मैंने कोई बहुत बड़ा कुछ ऐसा ऑफेंस किया है, ओके,
पर उसके बाद मुझे कोई एजेंसी में वहां पे सौंप दिया गया है, और मुझे मींस यू नो आई एम बीन टेकिंग केयर कि मेरे अंदर रिफॉर्मेशन आए, मेरे अंदर रिस्टोरेशन आए, रिहैबिलिटेशन हो जाऊं मैं, मींस यू नो ऑल दीज थिंग्स हैपन. सो यू नो आई शुड, वो बोलते हैं ना किसी के साथ हम ऐसा कहते, पता है इसने तो मर्डर किया था, इसने तो रेप किया था, तो ये है ना एक नाम जुड़ जाता है अपने साथ, सो इट विल स्टिग्मेटाइज अस. हम कहाँ पे जॉब लेने जाते हैं ना, फिर हमारा यू विल कम अक्रॉस दिस इन अदर एक्ट्स ऑल्सो, लाइक प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट जो हम पढ़ेंगे एक बार, तो ये सारी एक्ट्स में भी आएगा. यू शुड नॉट स्टिग्मेटाइज द विक्टिम्स, सॉरी नॉट द विक्टिम्स, एक्यूज्ड. ओके, सो दैट उसके साथ ऐसा कोई नाम ना जुड़ जाए. तो बेचारा वो जॉब ढूंढने जाता हो कहीं पे, ऑलरेडी एडवांस में ही उसके पता, वो जॉब ढूंढने जाएगा ना वहां पे, ऑलरेडी बता पता ये तो रेप करके आया है, ये तो मर्डर करके आया है, इसने तो है ना यू टीजिंग में अंदर गया था, स्टॉकिंग में अंदर गया था इसमें, तो यू नो वो बेचारा जो सुधरने की जो कोशिश कर रहा था वो कभी सुधर ही नहीं पाएगा. ओके, सो यू शुड, इफ यू आर ट्राइंग टू इम्प्रूव द चाइल्ड, यू शुड बी एबल टू इम्प्रूव द चाइल्ड इन द फुलेस्ट वे. दैट इज द मीनिंग ऑफ दिस. अनदर थिंग इज यू गो टू प्रिंसिपल ऑफ इंस्टीट्यूशनलाइजेशन एज अ मेजर ऑफ लास्ट रिसोर्ट. मीन्स जो इंस्टीट्यूशनल केयर होती है ना, इंस्टीट्यूशनल केयर जैसे कि कोई फॉस्टर होम में भेज दिया या कोई फिट फैसिलिटी में, दैट शुड बी योर लास्ट ऑप्शन. बोलते हैं ना दिस इज माई लास्ट रिसोर्ट विच आई विल, मीन्स मैं बोल अगर मैं पढ़ाई कर रही हूँ तो आई विल से बेयर एक्ट इज माई फर्स्ट रिसोर्ट. ये दूसरी सारी जो बुक्स आती है ना एड ऑन बुक्स, दे आर माई लास्ट रिसोर्ट. सो द सेम वे इंस्टीट्यूशनलाइजेशन इज द लास्ट रिसोर्ट विच यू विल एडॉप्ट इन ऑर्डर टू इम्प्रूव अ चाइल्ड. ओके, देन देर इज रिपैट्रिएशन एंड रिस्टोरेशन. मीन्स रिपैट्रिएट विथ योर फैमिली, विद द फैमिली ऑफ द चाइल्ड, नहीं तो रिस्टोर करो, है ना, फ्रेश स्टार्ट. उसके अंदर ऐसा प्रिंसिपल लाओ कि मीन्स यू नो मीन्स दिस पर्टिकुलर प्रिंसिपल शुड बी फॉलोड वेर इन ही और शी पर्टिकुलर एक्यूज इज एबल कि हाँ भाई मैं मेरी लाइफ में कुछ नया कर सकता हूँ, कोई बात नहीं, मीन्स यू नो आफ्टर द सनसेट देर इज सनशाइन, दैट काइंड ऑफ अ थिंग. ओके, देन देर इज प्रिंसिपल ऑफ डाइवर्जन, मीन्स आप उसका माइंड डाइवर्ट करो, उसको प्रोमोट करो. देन नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल्स तो आप हर जगह पढ़ते ही हो, जुरिस्प्रूडेंस से लेकर सब जगह, कि यू शुड फॉलो द प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल. सो दीज पर्टिकुलर 16 प्रिंसिपल्स फ्रॉम द प्रिलिम परस्पेक्टिव, हाउ दे कुड आस्क यू, वट आई एम ट्राइंग टू पुट अप इज दे विल जस्ट पुट दीज फोर फाइव, इफ दे विश टू आस्क, दे विल जस्ट पुट दीज फोर फाइव प्रिंसिपल्स टूगेदर. नो वेवर ऑफ एनी राइट ऑफ द चाइल्ड इज परमिसेबल और वैलिड वेदर सॉट बाय द चाइल्ड. आप लोग सब पहली बार ही ये बैर एक्ट पढ़ रहे हो क्या? कभी खोली ही नहीं होगी शायद, मुझे तो अब ऐसे ही लग रहा है. मीन्स आप सोच रहे हो कि मैं जेएमएफसी बन जाऊं, है ना? नसीब होता है कोई कोई लोगों का जो सिर्फ एक महीने में पढ़ के भी बन जाते हैं, पर फिर डाइस पे बैठ के बहुत मजा नहीं आता है ना. सो इफ यू आर टेकिंग दिस एग्जाम सीरियसली तो अच्छे से पढ़ो पहले से ही. मीन्स आपको शायद पता ही था कि मैं ये बैराक पढ़वाने वाली थी, तो एक बार गो थ्रू करते ना तो बहुत मजा आता, आपको जल्दी समझ आ जाती. ओके, प्रिंसिपल ऑफ नॉन वेवर ऑफ राइट्स, नॉन वेवर, नो वेवर ऑफ एनी ऑफ द राइट ऑफ द चाइल्ड इज परमिसेबल और वैलिड वेदर, नो वेवर ऑफ एनी ऑफ द राइट ऑफ द चाइल्ड इज परमिसेबल और वैलिड वेदर सॉट बाय द चाइल्ड और पर्सन एक्टिंग ऑन बिहाफ ऑफ द चाइल्ड और अ बोर्ड और अ कमिटी, एंड एनी नॉन एक्सरसाइज ऑफ फंडामेंटल राइट शाल नॉट अमाउंट टू वेवर. आप अपने लॉजिक लगाइए, कोई भी राइट्स वेव नहीं होते हैं. दिस इज समथिंग इन कनेक्शन विद द प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस ओनली. योर एनी वे, वट डू यू मीन बाई नॉन वेवर? फर्स्टली मीन्स अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा हो तो दे से योर फंडामेंटल राइट्स, नो फंडामेंटल राइट्स कैन बी वेव्ड. सिमिलरली जो भी राइट्स विच अ चाइल्ड हैज राइट एज एन इनोसेंट, फर्स्ट इसमें आपने पहला ही प्रिंसिपल जो था प्रिंसिपल ऑफ प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस. इसका मतलब क्या है कि हम दिमाग में लेके ऐसा चलते हैं कि जो एक बच्चा होता है वो इनोसेंट ही होता है, लेकिन जो उसकी एनवायरनमेंट होती है, नहीं तो जो उसके इन्फ्लुएंस होते, नहीं तो अगर वो शायद अबेट हुआ है, नहीं तो उसको किसी ने जबरदस्ती से फोर्स किया है, उसकी वजह से उसने बिकॉज ऑफ द इनोसेंस
he has and he's not able to distinguish between right and wrong, he committed this particular crime or the offense. So we are giving that child a particular opportunity that bhai tu sudhar sakta hai. So we are presuming that he is innocent only. So this is also connected with basically non-waiver of rights. So the child's no rights will be waived, right? Whatever rights are attached with him, which he should be able to enjoy being a human being, okay? He will be able to enjoy those rights, right? So these are particular principles which you must be aware of. And if you still wish to know more about it, you can always contact me afterwards. And y'all can even put it in the WhatsApp group. I will be more than happy to share much more in detail with y'all. Okay, because this is entirely a mains related act which they have put it in prelims. I have no clue how they are going to, because this is the first time they have put it in prelims, how they would be asking you. We do not know it. But how much ever I have been able to understand this act and how I feel and how I have seen Gujarat papers coming till now, right? I feel they will be able to up kind of messages sab please aise beech beech mein dala mat kariye na. I get really confused when I'm teaching, right? Because I have to maintain the flow and the continuity, and there are many other students over here. Means I believe they should not be getting disturbed either, right? Do not mind it, but you know, fir maza nahi aata hai bachcho ko bhi padhne mein. So what I'm saying is that I forgot what I was saying. Let's go to JJB section 4. Okay, Juvenile Justice Board. This is a very important section, right? We will read this section line by line. I will make you all mark what is important and what can come for prelim. So, jahan pe main bolungi P, iska matlab aap samajh jayega ki wo prelim hai. Notwithstanding anything contained in the Code of Criminal Procedure 1973. The state government, first word, P, not central government. State government shall, not may, shall, please encircle it. Constitute in every district, please encircle district. One or more JJB, this has come in true or false mains. So they can ask even in prelims. Case only one JJB, only two JJB, or one or more JJB. Right? So one or more JJB for exercising the powers and discharging its functions relating to konsa child? Child in conflict with law, not in child in need of care and protection. So pehle subsection mein hi aapki bahut sari prelim ke questions aa gaye. State government shall every district, okay? One or more JJB and child in conflict with law. So, 5 prelim ke question aapke pehle subsection mein se hi ban jate hai. Right? Please go to subsection 2. Abhi aap subsection 2 ke bagal mein likh dijiye, uska composition kya hai? Ye aapko mains mein bhi kaam aayega, jab aap mains ke liye tayari karoge na tab. A board shall consist of a MM or a JMFC. To kaun iska head karega? JMFC level ka aadmi. Not CJM or someone, right? It is Metropolitan Magistrate in the MM, yani ki Ahmedabad, jaisi apne Gujarat mein to MMs khali Ahmedabad mein hai, right? So MM ya JMFC, not being, see, they have mentioned it clearly, not being CMM or CJM, yani ki SD level ka aadmi nahi, JMFC level ka aadmi hi karega ye. Here, aur ye JMFC ya MM jo hota hai, usko hum kehte hai Principal Magistrate, jo ki JJB ko head karta hai. With at least 3 years experience. इसके लिए आप ऐसा मत सोचना मैंने जे अगर आप JMFC बन जाते हो तो आप तुरंत के तुरंत JJ बोर्ड में बैठ जाओगे, ऐसा नहीं होता है. आपके मिनिमम 3 साल JMFC या MM की तरफ खत्म हुए होने चाहिए. और अगर हाई कोर्ट को लगता है कि इसको हमें जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड में रखना है तो आपको फिर JJB में डालेंगे, राइट? विथ एटलीस्ट 3 years एक्सपीरियंस. ओके, अब JJB में और कौन कौन लोग हैं? तो सबसे पहले उसका वो होगा एंड टू सोशल वर्कर्स सिलेक्टेड इन सच अ मैनर एज मे बी प्रिस्क्राइब ऑफ होम एटलीस्ट वन शैल बी वुमेन. ओके, फॉर्मिंग अ बेंच, यानी कि 1+2 लिख दीजिए आप बगल में ही. 1 तो वही है JMFC, नहीं तो MM,
प्लस टू लिख दीजिए और टू के बगल में दो एरोस बना दीजिए जहां पे एक तो वुमन ही है, राइट? अ वुमन फॉर्मिंग अ बेंच एंड एवरी सच बेंच शैल हैव द पावर्स कन्फर्ड बाय द सीआरपीसी ऑन अ एमएम और एज द केस मे बी ऑन अ जेएमएफसी. तो सीआरपीसी में जो मेट्रोपॉलिटन में आपने सेक्शंस पढ़े होंगे, राइट? एट या ऐसा ही कुछ है, आई थिंक सो. नहीं, कौन से सेक्शन है इफ एनीबॉडी रिमेंबर्स इन सीआरपीसी? जेएमएफसी या मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट के जो भी पावर्स सीआरपीसी में दिए गए हैं वही सारे के सारे पावर्स ये प्रिंसिपल मैजिस्ट्रेट फॉलो करेगा. तो ये जो सबसेक्शन टू है, ये जो सबसेक्शन टू है वो बेसिकली कॉम्पोजिशन की बात कर रहा है कि बेंच क्या कॉन्स्टिट्यूट, बेंच में कौन कौन है, वन प्लस टू है, राइट? नाउ गो टू सबसेक्शन थ्री. तो हमने पहले ऊपर क्या पढ़ा, दो सोशल वर्कर्स होगी. तो दो सोशल वर्कर को ऐसा नहीं है कि जो भी एनजीओ में काम करते उसको ही हम इसमें इंक्लूड कर ले, नहीं. इन्होंने स्पेसिफिकली बोला है कि जो सोशल वर्कर होता है ना, दैट पर्सन शुड बी एक्टिवली इन्वॉल्व इन हेल्थ एजुकेशन वेलफेयर एक्टिविटीज विच पर्टेन टू चिल्ड्रेन फॉर एटलीस्ट 7 years, और ही और शी मस्ट बी अ प्रैक्टिसिंग प्रोफेशनल विथ अ डिग्री इन चाइल्ड साइकोलॉजी, साइकैट्री, सोशियोलॉजी, नहीं तो लॉ. तो PPSL करके आप लिख दीजिए. मैंने ये सब मेंस में याद करने के तरीके लगाए थे, ओके? तो अगर आपको भी यहाँ पे याद करने की चीजें चाहिए तो आप ऐसी तरीके से याद करिएगा. नाउ गो टू सबसेक्शन फोर. उसमें आप लिख दीजिए एलिजिबिलिटी. नो पर्सन शाल बी एलिजिबल फॉर सिलेक्शन एज अ मेंबर ऑफ द बोर्ड. बोलते हैं ना नॉन, इसमें आप कौन कौन एलिजिबल होगा, कौन नॉन एलिजिबल होगा. तो ये जो बंदा जिसका कोई पास्ट रिकॉर्ड है ह्यूमन राइट्स या चाइल्ड राइट्स का वायलेशन किया है, नहीं तो ही हैज बीन कन्विक्टेड फॉर मॉरल टर्पिट्यूड, नहीं तो ही हैज बीन रिमूव्ड और डिसमिस्ड फ्रॉम एनी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट सर्विसेज, नहीं तो ही हैज बीन इंडल्ज्ड इन एनी चाइल्ड अब्यूज और चाइल्ड लेबर या वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स और इमोरल एक्ट. तो दीज पीपल विल नॉट बिकम एलिजिबल. इसके अलावा जिसके पास वो सबसेक्शन थ्री में जो सारी क्वालिटीज है ना, वो दो लोग को हम लेंगे जिसमें से एक तो औरत होती है. गो टू सबसेक्शन फाइव. इनकी एक इंडक्शन ट्रेनिंग या सेंसिटाइजेशन होती है ये पूरे बेंच की, विच इंक्लूड्स द प्रिंसिपल मैजिस्ट्रेट आल्सो फॉर अ पीरियड ऑफ 60 days, राइट? और इसमें डिसक्वालीफाई कैसा, वो एलिजिबिलिटी थी सबसेक्शन फोर में. अब इसमें जो ये पूरा बेंच बनता है उसमें एक्सेप्ट द प्रिंसिपल मैजिस्ट्रेट, यानी कि वो जो दूसरे दो लोग हैं ना उसको हम कैसे डिस्क्वालीफाई करेंगे. स्टेट गवर्नमेंट इंक्वायरी करेगा, बट किस किस चीजों की वजह से. मे बी दैट पर्सन इज गिल्टी ऑफ मिसयूज ऑफ पावर, उसने अपना पावर का मिसयूज किया है, नहीं तो कंसेक्यूटिवली फॉर 3 months विदाउट एनी वैलिड रीजन वो ये जो बोर्ड बना था उसकी कोई भी मीटिंग्स या प्रोसीडिंग्स में ही हैज फेल्ड टू अटेंड, नहीं तो ही हैज फेल्ड टू अटेंड लेस देन 3/4 ऑफ द सिटिंग्स इन अ ईयर, ओके? नहीं तो और है सारे, क्योंकि ही बिकम्स इनएलिजिबल अंडर सबसेक्शन 4, यानी कि ये वाली, उसने कुछ कर लिया हो ह्यूमन राइट्स वायलेशन, चाइल्ड राइट्स वायलेशन, इमोरल एक्ट्स, ऐसी कोई, राइट? दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन गाइज, JJB, प्लीज बी वेरी पर्टिकुलर अबाउट इट, राइट? नाउ गो टू सेक्शन 5, प्लेसमेंट ऑफ पर्सन हु सीजेस टू बी अ चाइल्ड ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ इंक्वायरी. यानी कि कहाँ प्लेस करोगे. अभी वो 18 साल का तो था जब ऑफेंस करके आया, लेकिन अब वो उसकी एज बढ़ गई. सो वेयर एन इंक्वायरी हैज बीन इनिशिएटेड इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी चाइल्ड अंडर दिस एक्ट एंड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द इंक्वायरी, नाउ द चाइल्ड कंप्लीट्स द एज ऑफ 18 इयर्स, तो क्या होगा. देन द प्लीज वो जो नेक्स्ट लाइन है नॉट विथस्टैंडिंग से लेके टाइम बीइंग इन फोर्स को ब्रैकेट में कर दीजिए आप, और देन से डायरेक्टली आप चले जाइए. देन द इंक्वायरी मे बी कंटिन्यूड बाय द बोर्ड and orders may be passed in respect of such person as if such person has continued to be a child. Samjhe aap? Means uski jo inquiry as a child start hui thi na, wo waisi ki waisi hi continue rahegi. Okay? In simple words, I'm trying to tell you that ki jab wo usne uski inquiry start hui thi, wo to child tha. बट जब इंक्वायरी खत्म होने मीन्स यू नो उसके दौरान उसकी उम्र बढ़ने लग गई, पर यू विल फॉलो एज इफ ही वॉज अ चाइल्ड ओनली, मीन्स ही विल बी कंटिन्यूड टू बी ट्रीटेड एज अ चाइल्ड ओनली. क्योंकि जब उसने वो एक्टिविटी की थी
ऑफेंस या कुछ, वो तब चाइल्ड था. नाउ प्लीज डू नॉट आस्क मी दिस क्वेश्चन और मिस्टर अंसारी ऑल्सो दिस क्वेश्चन, फिर ऐसा क्यों भाई. दीज आर ऑल लेजिस्लेटिव थिंग्स एंड दैट इज वाई मेनी ऑफ आर लेजिस्लेटिव मीन्स यू नो एक्ट्स आर ऑलवेज अंडर अस लाइक यू नो स्क्रूटिनी, कि ऐसा क्यों नहीं, ऐसा क्यों नहीं. अगर कोई भी रेप होता है इंडिया में या कहीं पे भी, देन दे स्टार्ट सेइंग व्हाई आर व्हाई दिस पर्टिकुलर एक्ट मस्ट बी अमेंडेड, बट वी आर नॉट हैविंग एनी लेजिस्लेटिव पावर्स, राइट, मीन्स द डन फ्रॉम देयर. सो एज पर द पर्सपेक्टिव फ्रॉम क्लियरिंग दिस एग्जाम, what you should be aware of is right now your main agenda is to clear the exam and become a judicial magistrate first class. So aapka main cheez kya hona chahiye ki isme kya kehna chahta hai. So crux of this particular section is, it looks a very small section but aapko iska matlab pata hona chahiye ki ye aisa kehna chahta hai ki jab bacche ki inquiry start hui thi wo child tha, bhale uski age badh jati hai fir bhi usko as a aise hi treat kiya jayega jaise ki wo child hi hai. Okay, अब ये आप जाइए उसमें प्लेसमेंट ऑफ पर्सन हु कमिटेड एन ऑफेंस व्हेन पर्सन वाज बिलो द एज ऑफ 18, उसको कहाँ प्लेसमेंट करोगे. अभी एनी पर्सन हु हैज कंप्लीटेड 18 इयर्स ऑफ एज एंड इज एप्रिहेंडेड फॉर कमिटिंग एन ऑफेंस व्हेन ही वाज बिलो द एज ऑफ 18, सच पर्सन शैल बी सब्जेक्ट टू द प्रोविजंस ऑफ दिस सेक्शन टू बी ट्रीटेड एज अ चाइल्ड ओनली ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ इंक्वायरी. तो उसको भी चाइल्ड ही ट्रीट करेंगे. द पर्सन रिफर्ड टू इन सबसेक्शन 1 इफ नॉट रिलीज्ड ऑन बेल बाय द बोर्ड शैल, उसको अगर बेल पे नहीं छोड़ते तो उसको प्लेस ऑफ सेफ्टी में डाल देंगे ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ इंक्वायरी. बेल वाला जो सेक्शन है वो कि जो कि इंपॉर्टेंट 12th सेक्शन, वो भी आया है मेंस में, लास्ट टाइम ही आया था. ओके, नाउ दिस इज इट. प्रोसीजर आपको एज सच इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी हम एक बार आपको पता होना चाहिए. प्रोसीजर इन रिलेशन टू द बोर्ड, द बोर्ड शैल मीट एट सच टाइम एंड शैल ऑब्जर्व सच रूल्स इन रिगार्ड टू द ट्रांजेक्शन ऑफ बिजनेस at its meeting as may be prescribed and shall ensure that all procedures kaise hone chahiye, child friendly hone chahiye aur aise aise daravne nahi hone chahiye, court wali feeling nahi aani chahiye bachcho ko, nahi to wo dar jate hai na judge sahab ko dekh ke iske liye, right. A child in conflict with law may be produced before an individual member of the board also, yani ki wo agar JMFC sir agar judge sahab nahi hai to dusre do members hai usme se agar hai koi bhi ek present hai uske samne, because everybody's rights are important. A board may act notwithstanding the absence of any member of the board, and no order passed by the board shall be invalid by the reason only ki ek banda absent tha, right. So jo bhi order pass kiya gaya hai usko mana jayega. Please go, very important. Proviso bahut important hote hai apne law mein, to kuch bolte uske baad proviso, uska proviso proviso proviso, many provisos keep coming. So proviso क्या कहता है, that there shall be at least two members including principal magistrate present at the time of final disposal of the case or in making an order under subsection 3 of section 4. यानी कि principal magistrate को तो होना जरूरी है, ultimately इन्होंने यही कह दिया, right? In the event of any difference of opinions अगर members के बीच में होता है, in the interim of final disposal the opinion of the majority shall prevail. But if there is no such majority, principal magistrate ki hi majority prevail karegi, right? I think mere ko to aisa tha ki main pura ka pura act complete karungi aaj, par nahi, main sirf aap log ko 9th section tak padhaungi, fir kal main wapas 4 to 5 leke remaining jo portions hai, aur aap log se main expect karti hu ki jitna bhi aaj humne kiya hai main kal hai na kisi ko bhi yahan pe pick up karungi aur 5 minutes main usi mein puchungi कि आप बताइए आप क्या समझे थे और कितना याद कर लिया आपने, है ना. अभी पावर्स फंक्शंस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द बोर्ड क्या कहता है कि अभी ये वाला जो सबसे ये जो सेक्शन है ये टोटली वापस मेंस रिलेटेड ही होता है, बट अगर प्रिलिम पर्सपेक्टिव हम सोचे तो इससे क्या, ये पर्टिकुलर सेक्शन से क्या क्वेश्चन बन सकता है, तो उन लोग डायरेक्टली ये डाल देंगे के पावर्स ऑफ द जेजेबी आर अंडर विच सेक्शन. मैंने आपको पहले भी बताया किस तरीके से ये याद करने की है, पर्टिकुलर सेक्शन 4, 7 और 8 आपको साथ में याद करना है. मैं अगर आप लोगों को याद है हमने प्रोहिबिशन एक्ट पढ़ी, राइट, तो प्रोहिबिशन में मैंने आपको बोला कॉन्फिस के कौन था प्रोहिबिशन वाले एक्ट में, इसमें से कोई था अपने साथ, इसमें कोई जो प्रेजेंट है, वॉज एनीबडी प्रेजेंट ड्यूरिंग द प्रोहिबिशन सब्जेक्ट. Yes, ma'am. Who is it?
मैम इट्स मी काजल। ओके, सो डू यू रिमेम्बर द कॉन्फिस्केशन रिलेटेड सेक्शंस? यस मैम, 98, 99, 100 एंड 101। हाँ, तो इस तरीके से हमने याद किए थे, राइट? सिमिलरली आप लोगों को इस तरीके से ही याद करना है इसमें भी। मैंने आपको जैसे बोला जेजेबी के इम्पोर्टेंट सेक्शन यही है, फोर, राइट? इट वॉज फोर ओनली, राइट? फोर, सेवन एंड एट, फोर मोटा से बोल दिया है जेजेबी, राइट? उसके बाद आप दो एरोज बना दीजिए, एक तरफ लिख दीजिए सेक्शन सेवन जो कि बोलता है प्रोसीजर्स, और दूसरी तरफ लिख दीजिए सेक्शन एट जो कि कहता है पावर्स, फंक्शंस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। ऐसे तरीके से अगर आप याद करोगे ना एवरीथिंग, आई हैव माई ओन नोट्स विच आई हैव प्रिपेयर्ड फॉर माई मेन, इस तरीके से हम बनाते हैं तो आपको क्या होगा ना, ऑटोमेटिकली आपको सब चीजें याद हो जाती है। योर आंसर्स शुड बी रिटन इन सच अ मैनर, ओके, कि आप लोगों को पता चल जाए कि आप किस तरीके से मेंस का भी आंसर लिखोगे। एंड यू नो, अगर आप सोचते हो कि मैं पूरा का पूरा बुक खोलूंगा या खोलूंगी प्रीलिम्स की एक रात पहले, तो पॉसिबल नहीं है। आप लोग कोई आइंस्टाइन नहीं है, हम कोई भी आइंस्टाइन नहीं है यहाँ पे, वो तो बहुत आउट ऑफ द ब्लू लोग होते हैं जिसको सब कुछ याद रह जाता है। मैं समझती हूँ यहाँ पे हम लोग सब बहुत ऑर्डिनरी लोग हैं और हमें सब कुछ याद करने के तरीके आने चाहिए। सो फोर, सेवन एंड एट आर टू बी स्टडीड टूगेदर। इफ अ डायरेक्ट क्वेश्चन कम्स इन प्रिलिम, प्रोसीजर फॉर द जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड इज मेंशनड अंडर सेक्शन ऑप्शन ए सेक्शन फोर, ऑप्शन बी सेक्शन फाइव, ऑप्शन सी सेक्शन सिक्स, ऑप्शन ऑप्शन डी सेक्शन सेवन। तो आप तो कंफ्यूज हो जाओगे, सारे के सारे इन लाइन बैक टू बैक सेक्शन फोर फाइव सिक्स सेवन, बाप रे बाप, मैंने तो, मुझे तो याद था कि जे जे भी तो फोर में ही है, तो अब मैं कैसे तरीके से लिखू, राइट? बट इफ यू हैव फॉर्म्ड अ डायग्राम इन योर माइंड, यू विल ऑटोमेटिकली बी एबल टू टिक मार्क द राइट आंसर, राइट? सो योर दीज थ्री सेक्शंस फ्रॉम जे जे बी, जैसे सेक्शन टू, तो मैं हर एक एक्ट का कहती हूँ कि सभी को आना चाहिए क्योंकि वो डेफिनेशन सेक्शन है और एविडेंस में हम उसको इंटरप्रिटेशन क्लॉज कहते हैं, राइट? दूसरी सब सारी एक्ट, कॉन्ट्रैक्ट हो या कुछ भी हो, उसमें हम उसको हम डेफिनेशन क्लॉज कहते हैं, राइट? तो इस वजह से आपको सेक्शन टू तो सब जगह आना चाहिए, उसके अलावा सेक्शन वन आप एक बार पढ़ लो, क्योंकि सेक्शन वन में है ना वो पूरी एक्ट के बारे में बता दिया गया होता है कि उसको कब इनएक्ट किया है, किसके, जैसे इसी वाली सेक्शन वन में आपने देख लिया है कि उसमें बोल दिया है कि उन्होंने दो टाइप के बच्चों को ये एक्ट लागू होती है, चिल्ड्रेन इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ एंड चिल्ड्रेन इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन। सो दो, ये ऑटोमेटिकली ये दो चीजें आपके दिमाग में बैठ जाएगी, यू विल बी एबल टू गो थ्रू वेरी स्मूथली विद द जे जे एक्ट। ओके, सो लेट्स गो टू सेक्शन नंबर एट, पावर फंक्शन रिस्पॉन्सिबिलिटीज। इसमें बोर्ड जो भी आप लोग को इतना तो बता दिया मैंने कि एवरी डिस्ट्रिक्ट में वन और मोर जे जे बी हो सकता है, तो ये, और सेकेंडली इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ वाले बच्चों के लिए है। तो इस मुताबिक इसमें देखो सब सेक्शन टू क्या कहता है, सब सेक्शन एट का, पावर्स कंफर्ड ऑन बोर्ड में ऑल्सो बी एक्सरसाइज बाई हाई कोर्ट एंड द चिल्ड्रंस कोर्ट वेन द प्रोसीडिंग्स कम बिफोर देम अंडर सेक्शन 19 और अंडर अपील रिविजन और अदरवाइज। तो जे जे बी के भी जो भी पावर्स होंगे ना, जो चिल्ड्रन कोर्ट बनी होती है या हाई कोर्ट के पास जब अपील वपील में कुछ जाता है, तो वो भी ये सारे के सारे जो पावर सेक्शन नंबर एट में मेंशन किए हैं ना, वो सारे के सारे एक्सरसाइज होते हैं। तो दिस इज अगेन अ प्रीलिम क्वेश्चन कि सेक्शन एट पावर्स फंक्शंस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर एक्सक्लूसिवली ओनली द पावर्स ऑफ जे जे बी, नो, दे कैन ऑल्सो बी एक्सरसाइज बाय अ चिल्ड्रंस कोर्ट और बाय द हाई कोर्ट। ओके, सो रिमेंबर दैट। अब इसके फंक्शंस क्या है वो देख लीजिए, फंक्शंस और रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, इन्फॉर्म्ड पार्टिसिपेशन, पी लिख दीजिए उसके बगल में, उस मीन्स जो बच्चा होता है जिसके साथ हम कार्यवाही करते हैं, इन्फॉर्म पार्टिसिपेशन होनी चाहिए कि वो बच्चा भी बोल सके, मीन्स देर शुड नॉट बी एनी डर का माहौल वो वाले सेटअप में, जहाँ पे ट्रायल मीन्स जहाँ पे उसकी पूरी की पूरी प्रोसीडिंग्स चल रही है, वहाँ वो वेन्यू पर उसके साथ इन्फॉर्म पार्टिसिपेशन किया जाए। दूसरा, अगर उसको नेसेसरी है उसको बता दो कि तुम्हारे सारे के सारे राइट्स आर प्रोटेक्टेड, आर लिख दो, सी के बगल में लिख दीजिए लीगल एड अगर जरूरी है बच्चे को देने, बेचारे कोई कोई बच्चे गरीब होते हैं, सब थोड़े, आर्यन खान तो काफी बड़ा है, पर उससे भी अगर कोई छोटे बच्चे ने कुछ कर लिया हो
तो उनके पास थोड़े इतने बड़े बड़े वकील होंगे ना, तो ऐसा कोई बच्चा हो तो उसके लिए हम लीगल एड या सर्विसेज जो होती है लीगल सर्विसेज हम उसको वो प्रोवाइड करेंगे। दूसरा इंटरप्रेटर या ट्रांसलेटर कोई होते हैं, अभी गुजरात में हुआ है पर बच्चा बच्चा कहीं असम वसम से आया हो तो ज़रूरी पड़ती है ना लैंग्वेज में उसको ट्रांसलेशन करके समझाने के लिए, तो ये वो है। फिर प्रोबेशन, नाउ डायरेक्टिंग द प्रोबेशन ऑफिसर, और इन केस ऑफ प्रोबेशन ऑफिसर नहीं है तो चाइल्ड वेलफेयर ऑफिसर या सोशल वर्कर की भाई तुम एक जाके सोशल इन्वेस्टिगेशन करो और फिर एक सोशल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट सबमिट करो। कितने दिन में? इम्पोर्टेंट प्रीलिम पर्सपेक्टिव, 15 दिन में आप सोशल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट आप आके सबमिट करिए कि भाई ये बच्चा इस तरीके से इतना कैसे बिगड़ गया कि ये ऑफेंस करके आया, तो वो जाके वो लोग पूरा का पूरा उसकी क्या बोलते हैं एक तरीके का इन्वेस्टिगेशन करेगा। फिर एजुडिकेशन करो, डिस्पोजल ऑफ द केस करो अगर ट्रांसफर करना है बच्चे को कमिटी के पास, है ना, ये सारी की सारे। फिर और क्या है, इंस्पेक्शंस करने जाओ सारी की सारी चाइल्ड रेजिडेंस फैसिलिटीज जो दी जाती है, सो दैट वहाँ पे है ना कुछ गलत काम नहीं किया जा रहा हो। आपको पता है ना बच्चों के साथ बहुत गलत चीज़ें होती है, चाइल्ड अब्यूज भी होता है, सो ऑल दीज थिंग्स शुड बी अवॉइडेड, राइट। फिर ऑर्डर द पुलिस फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR फॉर द ऑफेंसेस कमिटेड अगेंस्ट एनी चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ, राइट, अंडर दिस एक्ट और एज एनी अदर लॉ फॉर द टाइम बीइंग फोर्स ऑन अ कंप्लेंट मेड बाय द रिकॉर्ड, राइट। ये सारी की सारी चीज़ें एज JJB आप देखोगे कि रेगुलर, आपको देखो लास्ट पॉइंट भी बहुत अच्छा है, रेगुलर इंस्पेक्शन ऑफ जेल्स देखो फॉर अडल्ट टू चेक इफ एनी चाइल्ड इज लॉज्ड इन अ जेल जहाँ पे अडल्ट है ना, सो दैट बच्चे और एडल्ट एक साथ में रहे। सो ये सारी इंस्पेक्शंस की जानी चाहिए इंस्टीट्यूशंस की, जेल्स की। सी इन बहुत अच्छा पॉइंट, अगर मेंस में इफ आई वांट टू राइट एन आंसर आई विल कोट द एच पॉइंट, इंडिविजुअल केयर प्लान, हर एक बच्चा स्पेशल है, राइट, एवरी चाइल्ड रिक्वायर्स अ डिफरेंट काइंड ऑफ केयर, राइट। सो हर एक बच्चे के मुताबिक उसका केयर किया जाना चाहिए, ऐसा नहीं है वन साइज फिट ऑल वाला नहीं होना चाहिए, नो स्ट्रेट जैकेट फॉर्मूला होना चाहिए, मीन्स इन एवरी थिंग शुड बी इंडिविजुअलिस्टिक, ये वो वाली चीज है, राइट। अभी ये वाला क्या है, प्रोसीजर टू बी फॉलोड बाय अ मैजिस्ट्रेट हु हैज नॉट बीन एम्पावर्ड अंडर दिस एक्ट, राइट। सो व्हेन अ मैजिस्ट्रेट नॉट एम्पावर्ड टू एक्सरसाइज पावर्स ऑफ द बोर्ड इज ऑफ द ओपिनियन दैट द पर्सन अलेज्ड टू बी कमिटेड टू हैव कमिटेड द ऑफेंस एंड ब्रॉट बिफोर हिम इज अ चाइल्ड ही शैल विदाउट एनी डिले रिकॉर्ड सच ओपिनियन and forward the child immediately along with the record of such proceeding to the board who has the jurisdiction. हमने बोला ना एक JJB बनता है, उसमें एक प्रिंसिपल मैजिस्ट्रेट होते हैं और दो और सोशल वर्कर्स होते हैं, राइट, उसमें से एक वुमेन होती है, दूसरा वाला कोई भी इंसान हो सकता है, बट उनकी पर्टिकुलर एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज है, राइट। सो अगर ये प्रिंसिपल मैजिस्ट्रेट के मीन्स जो जिसके ऊपर पावर्स इन्वेस्ट किए गए हैं ऑफ अ JJB उसके पास नहीं पर कोई और JMFC या कोई भी CJM या किसी के पास ऐसा बच्चा जाता है, इसके पास बच्चा जाता है तो उसको हम क्या करते हैं बेसिकली कि पूरा उसका डिटेल ले लेते, रिकॉर्ड बनाते और फिर जो एम्पावर्ड है उसके पास हम इसको भेज देते हैं पूरा रिकॉर्ड के साथ। इन सच इफ इन केस अ पर्सन अलेज्ड टू हैव कमिटेड एन ऑफेंस क्लेम्स बिफोर द कोर्ट अदर देन द बोर्ड, यानी कि ये जज के सामने, और इफ द कोर्ट इटसेल्फ इज द ओपिनियन दैट द पर्सन वॉज अ चाइल्ड ऑन डेट ऑफ कमीशन ऑफ द ऑफेंस, द कोर्ट शैल मेक एनक्वायरी, टेक एविडेंस एज मे बी नेसेसरी बट नॉट ऑन एफिडेविट, अगेन प्रिलिम्स, नॉट ऑन एफिडेविट हाईलाइटेड विथ योर हाईलाइटर, टू डिटरमिन द एज ऑफ सच पर्सन एंड शैल रिकॉर्ड अ फाइंडिंग ऑन द मैटर स्टेटिंग द एज ऑफ द पर्सन एज नियरली एज मे बी। तो इंक्वायरी करो पहले, बच्चा कहता है भाई मैंने तो नहीं किया है और जज को भी लगता है, वो कोर्ट की बात करे, बोर्ड की बात नहीं करे, कोर्ट में ऐसा सब है, राइट। सो पर्सन और द कोर्ट सुओ मोटो कैन डू इट, राइट। प्रोवाइजो क्या कहता है, दैट सच अ क्लेम मे बी रेज बिफोर एनी कोर्ट एंड इट शैल बी रिकग्नाइज एट एनी स्टेज, यानी कि रेट्रो इसमें एक सेकेंड, इवन आफ्टर फाइनल डिस्पोजल ऑफ द केस भी किया जा सकता है, and such a claim shall be determined in accordance with the provisions contained in this act and the rules made thereunder even if the person has ceased to be a child on or before commencement, yani ki ye basically ye provision ye bolna hai retrospective effect diya gaya hai, so you all can even write it below means besides this proviso
दैट दिस पर्टिकुलर प्रोविजन हैज अ रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट ऑल्सो. मे बी फिर लेटर ऑन पता चलता है कि ये तो बच्चा था, राइट? तो यू विल हैव अ रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट, मीन्स आप जे जे जुवेनाइल जस्टिस एक्ट उसके ऊपर इम्प्लीमेंट कर सकते हो. इफ द कोर्ट फाइंड्स दैट अ पर्सन हैज कमिटेड एन ऑफेंस एंड वॉज अ चाइल्ड, राइट, ऑन द डेट ऑफ कमीशन ऑफ ऑफेंस, इट शाल फॉरवर्ड द चाइल्ड टू द बोर्ड फॉर पासिंग द अप्रोप्रिएट ऑर्डर्स एंड द सेंटेंस इफ एनी पास बाय द कोर्ट शाल बी डीम्ड टू हैव नो इफेक्ट. राइट, एवरी वर्ड इज इम्पॉर्टेंट. अगर कोई भी ऑर्डर कोर्ट ने पास किया, यहाँ पे यू नो दे आर बीइंग वेरी स्पेसिफिक, यहाँ पे बोर्ड भी यूज किया, जहां बोर्ड में भी एक जेएमएफसी ही है जो कि उसको हेड कर रहा है, और यहाँ पे कोर्ट है जहां पे उसके ऊपर जेजेबी के पावर्स नहीं है, बट यहाँ पे कोर्ट को लगा कि भाई इसने ड्यूरिंग द कमीशन ऑफ द ऑफेंस ही वॉज अ चाइल्ड एंड इफ एनी ऑफ द ऑर्डर्स विच हैव बीन पास्ड बाय हिम दे शैल हैव नो इफेक्ट, क्योंकि हमने वहां पे मैटर को भेज दिया है. इन केस अ पर्सन अंडर दिस सेक्शन is required to be kept in a protective custody while the person claims of being a child is being inquired into, such person may be placed in the intervening period in a place of safety. Kabhi kabhi hota hai, right, hum usko jail vel mein nahi dalenge kyunki fir wahan pe wo jaake hardened criminal ban sakte hain, right, nahi to influence hoga, usko pareshani hogi, to is wajah se hum kya karenge ki hum usko place of safety mein dal denge jahan pe wo thoda bahut normal means, you know, during the inquiry period, he can lead just a normal life, right? So what I expect is, I had expected that, because like I said, this is a prelim oriented sessions which we are having, informative sessions. So hume itna time to nahi spend karna chahiye, because personally speaking, you have a lot to study. You have really a lot to study for prelims. There are succession laws, there are marriage laws, then there is a transfer of property act, there is specific relief act, there is so much to do. And besides that, there is Gujarati paper also. And it's not like that ki jo bachche Gujarati medium mein padhe hai, wo log hi, un log ke liye Gujarati bahut easy, aisa kuch nahi hai. I know lot of students who have studied in Gujarati medium and they have not been able to clear the Gujarati paper also. ओके, सो ऐसा मत सोचिए कि है ना मुझे तो गुजराती आता है इतने मेरे को पढ़ने की जरूरत नहीं है, ऐसा नहीं होता. इनफैक्ट जो नॉन गुजराती स्टूडेंट्स होते हैं ना, वो उन लोग को तो लॉ तो आता ही है जो दिल्ली वगैरह से आते हैं, दे हैव ऑलरेडी स्टडीड लॉ वेरी वेरी मच. सो उनको कोई, बिकॉज उन लोग ने तो डिसाइड कर ही लिया होता है 17 साल की उम्र में ही कि हमें जज बनना है, और वो लोग कोई प्रैक्टिस वैक्टिस में कुछ नहीं चाहते, कोचिंग करने चले जाते और रटना उनका तब से स्टार्ट हो जाता है. So law is on their fingertips, पर ये लैंग्वेज वाला क्राइटेरिया मोस्ट ऑफ द स्टेट्स में आ गया है, वो लोग वो भी रट लेते हैं. ओके, सो एंड इनफैक्ट दे आर एबल टू स्कोर मच बेटर मार्क्स देन गुजरातीज इन द गुजराती पेपर. ओके, बिकॉज उन लोग को ऐसा लगता है ना लॉ में तो हम कर ही लेंगे, राइट? सो बट फॉर अस वी हैव टू स्टडी गुजराती ऑल्सो एंड वी हैव टू स्टडी लॉ ऑल्सो. सो आई हैड एक्सपेक्टेड कि हम ये कम्प्लीट कर लेते, पर थोड़ा मुझे आई वॉज नॉट गेटिंग मच रिस्पॉन्स, कि मुझे ऐसे लगा कि शायद सबने पहली बार ही ये एक्ट खोली है, मुझे तो आज ऐसे लग रहा था, तो इसलिए थोड़ा हम स्लो गए. अब मैं कल ऐसा सोच लूँ, कल भी हम 4 to 5 ही लेंगे. ओके, एंड आई ट्राई एंड फिनिश इट ऑफ टुमारो, बिकॉज टुडे वी डिड फॉर चाइल्ड इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ, नाउ वी हैव टू डू फॉर चिल्ड्रेन इन नीड ऑफ केयर एंड प्रोटेक्शन, उनके लिए कौन सी, जैसे यहाँ पे जे जे बी था, अब उनके लिए कौन सी चीज है, राइट, वो हमें पता करना है, सो दैट यू आर एबल टू डिस्टिंग्विश बिटवीन बोथ द काइंड्स ऑफ चिल्ड्रन, राइट? सो टुमारो वी विल डू दैट रिमेनिंग पार्ट. एंड वन मोर थिंग, हूएवर हैज एनी क्वेश्चंस, प्लीज डू वन थिंग, जस्ट पोस्ट इट इन द ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप विच सर हैज क्रिएटेड. आई विल बाय नाइट आई विल पोस्ट योर क्वेरीज. ओके.